मम्मीज, एक बार फिर से आपका मामा सीवी में स्वागत है। आपके साथ मैं हूं पूनम और आज हम बात करेंगे कि बच्चों को डकार कैसे दिलाएं। ये सुनने में बहुत ही आसान है लेकिन कितना मुश्किल होता है ये एक नई माँ से बेहतर कोई नहीं समझ सकता। क्योंकि मुझे जो सबसे मुश्किल काम लगा था वो यही था कि अपने बच्चे को डकार कैसे दिलाऊं। इसीलिए मैं इस पर वीडियो बना रही हूँ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि बच्चे को डकार दिलाना क्यों जरूरी है। दरअसल जब एक छोटा बच्चा दूध पीता है तो वो दूध पीने के साथ क्या होता है, बहुत सारी हवा अंदर गटक लेता है और यही हवा उसके पेट पे घूमती रहती है, जिससे बच्चे को तकलीफ होती है, वो रोने लगता है। आप उसको दूध भी पिलाएं तो वो झटके से आपको हटा देता है, दूध नहीं पीता है। या दूध पिलाने के बाद आपने सुला दिया बच्चे को, एकदम से उठ के वो रोने लगता है। तो उस समय तो हमें समझ नहीं आता कि ये क्यों हो रहा है, लेकिन इन सब के पीछे एक वजह होती है बच्चे के पेट में दर्द होना, क्योंकि हमने बच्चे को डकार नहीं दिलाई है। इसलिए बच्चे के पेट से उस हवा को बाहर निकालने के लिए बहुत जरूरी है कि बच्चे को दूध पिलाने के बाद हम डकार दिलाएं, जिससे आपका बच्चा आराम से रहे, आराम से सो सके और उसे कोई तकलीफ ना हो। तो आइए जानते हैं बच्चे को डकार कैसे दिलानी है। सबसे पहला तरीका, अपने बेबी को इस तरीके से अपने कंधे में रख लीजिए, क्योंकि बच्चा अपना हेड कंट्रोल नहीं कर पाता है। तो आप बच्चे के हेड को अच्छे से अपने कंधे पे इस तरह से हटा लीजिए और उसके बाद धीरे हाथ से बच्चे को आप पीठ को रब करना है या आप हल्के से थपकी दे सकते हैं। इस तरीके से बच्चे को डकार आ जाएगी। और अगर आपका बच्चा अपना सर हिला रहा है तो आप कोशिश कीजिए कि अपना एक हाथ बच्चे के सर पे इस तरीके से लगा लीजिए और फिर धीरे धीरे बच्चे को थपकी दीजिए। इस तरीके से आपको करना है। तो इससे क्या होगा कि बच्चे को डकार आ जाए। कई बार बच्चा डकार लेने में बहुत समय लेता है, तो आप निराश मत होइए। कई बार 15 मिनट से आधा घंटा भी लग जाता है, लेकिन अगर आप इसी पोजीशन में बच्चे को रखती हैं दूध पिलाने के बाद तो डकार ले लेगा। और अगर बच्चे ने डकार नहीं लिया है तो इसका मतलब ये है कि बच्चे के पेट में गैस नहीं है और इसलिए वो डकार नहीं ले रहा है। दूसरा तरीका वो ये कि आप बैठ जाइए और बच्चे को इस तरीके से बैठा लीजिए अपनी गोद पे और बच्चे की चिन के नीचे अपना हाथ लगा लीजिए। बच्चा इस तरीके से आपसे सट कर बैठा है और उसके आपने सपोर्ट के लिए अपना हाथ चिन के नीचे लगाया है और दूसरे हाथ से आप बच्चे को रब कीजिए या फिर इस तरीके से हल्के हल्के थपकी दीजिए। इस तरीके से भी बच्चे को डकार आ जाती है। थोड़ी देर तक बच्चे को इसी पोजीशन में बैठा के रखिए और ये भी डकार दिलाने का एक अच्छा तरीका है। तीसरा तरीका ये है कि आप दूध पिलाने के बाद अपने बच्चे को कुछ देर के लिए, अगर उसे डकार नहीं दिला पा रही है तो इस तरीके से गोद पे लेके घुमा लीजिए। कोशिश कीजिए कि बच्चे की जो पोजीशन है वो सीधी हो, क्योंकि अगर दूध पीने के बाद बच्चा इस तरह से थोड़ी देर सीधी पोजीशन में यानी कि खड़ा रहता है तो उसका जो दूध होता है वो पचाने में उसको आसानी होती है और फिर दूध जो होता है वो बाहर भी नहीं निकलता। कई बार बच्चे दूध पीने के बाद उल्टी कर देते हैं, उबल देते हैं, क्योंकि दूध बहुत ज्यादा हो जाता है। बच्चों की टमी बहुत छोटी सी होती है, जल्दी से फिल हो जाती है या फिर गैस की वजह से पेट में जगह नहीं बचती है और जो दूध बच्चा ज्यादा पीता है वो बाहर निकल जाता है। तो इस पोजीशन से भी आपके बच्चे की पेट से गैस निकल जाएगी। आप इसको हल्के से इस तरीके से थोड़ी देर ऐसी पोजीशन में रखें और धीरे धीरे रब करते रहिए या फिर सिंपली आप गोदी में लेके बच्चे को टहल सकते हैं, थोड़ा सा घुमा सकते हैं। इससे भी आपके बच्चे को आराम मिलेगा। एक और तरीका है बच्चों की डकार दिलाने का, वो ये कि आप बच्चे को इस तरह अपने बैठ जाइए और अपने घुटनों पर इस तरीके से लेटा लीजिए और फिर ये आपके पैरों पे बच्चा बैठेगा इस तरीके से और यहाँ पे आप अपना सपोर्ट रख लीजिए उसके चिन के नीचे और दूसरा आप इस तरीके से रब कर सकते हैं। तो इस तरीके से भी बच्चों को डकार आ जाती है। तो ये तरीके थे बच्चों को डकार दिलाने के। कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है, वो ये कि आप जब भी अपने बच्चे को दूध पिलाएं, अगर आप ब्रेस्ट फीड करा रही हैं तो जब आप एक ब्रेस्ट से दूसरे ब्रेस्ट पे बच्चे को चेंज करती हैं उस टाइम पे अच्छा टाइम होता है बच्चे को डकार दिलाने का, तब आप डकार दिला दीजिए। अगर बच्चे को डकार आ जाएगी तब वो दूसरा दूध आराम से पी लेगा। कई बार होता है कि हम बच्चे को दूध पिलाते हैं लेकिन वो चटकता है, वो नहीं पीता है, इस वजह से, क्योंकि बच्चे के पेट पे गैस बन जाती है। दूध के साथ गैस भी, जो हवा है वो भी गटक लेता है और इसी वजह से फिर वो आपका दूध नहीं पीता है, क्योंकि वो गैस बच्चे के पेट में घूमकर उसे परेशान करती है। तो दूध पिलाने के बाद बच्चे को डकार जरूर दिलाएं। और अगर आपका बच्चा फॉर्मूला मिल्क पर है तो और ज्यादा चांस होते हैं बच्चे के पेट में गैस बनने के, क्योंकि वो ज्यादा हवा गटक लेता है। तो भी आपको अपने बच्चे को डकार दिलाने की जरूरत है। जितने बार बच्चा दूध पिए उतने बार अपने बच्चे को डकार जरूर दिलाएं।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के और वीडियोस के लिए।